उठाने का हेल्प करो, गिर गया। देखते कुछ रोमांचक, कुछ नई स्टोरी बनती है आज वीडियो पे। कट वट मार के चला रहे, ऐसा लग रहा है छपरी वाली फीलिंग आ रही है थोड़ी। भाई हम लोग छपरी नहीं है, हम लोग व्यापारी लोग हैं। संडे के राइड को खाली हम लोग वीडियो बनाने के लिए बाहर निकलते बस। लोग बोलते हैं आपको बाइक चलाए क्या मिलता है, वैसे इसमें पेट्रोल वेस्ट होता है, ये होता है, लेकिन इनको ये नहीं पता कि इसमें सुकून मिलता है। जब बच्चा बाइक चलाना पहली बार सीखता है ना, उसकी पहली ड्रीम होती है कि वो एक बाइक ले। कौन सी बाइक हो? स्प्लेंडर हो। भाई हमारा तो बहुत बड़ा ट्रक है, कैसे निकाले हम लोग। ये भाई देखो, ये गिर गया, गाड़ी जमीन नहीं गिर गया। उठाने का हेल्प करो, गिर गया। ऐसे हमारा तो आज लेट हो रहा है वीडियो के लिए। चलो कोई बात नहीं है, बहाने कंटेंट तो मिल गया, मतलब ही दुनिया है। ये देखो रॉन्ग वे से आना स्टार्ट हो गए। ये यहाँ पे वाइट पट्टी दिख रही नहीं है, आपका कैमरे में फोटो कट जाएगा तब तक। अब पावती घर पे आएगी सीधी। भाई सनसेट देखो, जबरदस्त दिख रहा है। इस साइड है ऊंची ऊंची बिल्डिंग है, इस साइड क्या है? सुबह से राइडर राइडिंग ही करते हैं क्योंकि उनको रोड पूरा खाली मिलता है। और सेकंड बात, जो राइडिंग करने का जो मज़ा है ना, वो जो फ्रेश एयर, ऑसम है भाई।